डेयरी फार्म्स में बछड़ा पैदा होने के बाद सबसे पहले किए जाने वाले कामों में से एक बछड़े को टैग लगाना है। पहला टैग उसको उसकी माँ का ही नंबर दे दिया जाता है, जिसे डैम नंबर कहते हैं। ये इसलिए किया जाता है कि जानवर की आइडेंटिफिकेशन उसकी माँ से रहे और विद इन 20 डेज उसको अपना नंबर अलॉट कर दिया जाता है। ये टैग लगाने का मकसद जानवर की आइडेंटिफिकेशन होता है ताकि पता चल सके ये किसका बच्चा है और ये किस बुल से आया है। जो भी नस्ली गाय डेयरी फार्म पर रखी जाती है उनका मुकम्मल रिकॉर्ड रखा जाता है, ना सिर्फ आगे बेचने के लिए बल्कि उनकी प्रोडक्टिविटी चेक करने के लिए भी ये काम किया जाता है। और ये काम इसलिए भी किया जाता है कि जानवर को दूध पिलाते वक्त ये ना भूल जाया जाए ये किसका बच्चा है। अगर आपको ये चीज अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।